उसे एक बार खा के देखो। Oh my God! भाई आइसक्रीम बहुत अच्छा है। मम्मी मैंने आइसक्रीम बनाई है, उसे एक बार देखो। तुम्हें अचानक आइसक्रीम बनाने का ख्याल क्यों आया? क्योंकि मेरी बहन आइसक्रीम खाना चाहती है, मैंने अपनी बहन के लिए बनाया है। वाह, बहुत स्वादिष्ट लग रहा है। माँ, क्या आपको पाला आइसक्रीम खाना सबसे ज्यादा पसंद नहीं है क्या? मम्मी मैंने ये आइसक्रीम आपके लिए बनाया है। क्या इसे खाया जा सकता है? मीना की मम्मी देखो, ये देखो मेरा नया पर्स। क्या बात है, अगर ये पर्स गंदा हो गया तो तुम इसका पैसे नहीं दे पाओगी, तुम्हारे औकात से बाहर है। थर्ड पार्ट देखने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करो।